नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल डंके की चोट पे में आपका तहे दिल से स्वागत है। और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे हमें खर्राटे क्यों आते हैं। इसके बारे में इस वीडियो को लास्ट तक देखें। हमें खर्राटे क्यों आते हैं। आपने देखा होगा कि कुछ लोगों को सोते वक्त खर्राटे आते हैं। उनके खर्राटों से उनके पास सोने वाले व्यक्ति को काफी परेशानी होती है, पर आपने कभी सोचा है ऐसा क्यों होता है? अगर नहीं तो आइए जानते हैं ऐसा क्यों। खर्राटे आने को कारण सांस के रास्ते में अवरोध का होना है। जब हमारे शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाता है और ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है और हमें सोते समय अधिक ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। इसी ऑक्सीजन की पूर्ति के लिए हम सोते समय अधिक ऑक्सीजन लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन रास्ते में अवरोध होने के कारण हमें सांस लेने में परेशानी होती है और हमें खर्राटे आने लगते हैं। इस बीमारी को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया भी कहा जाता है। यह बीमारी मोटापा होने के कारण या हमारी नाक और मुंह में सूजन होने के कारण होती है। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर करना ना भूलें ताकि उन्हें भी यह जानकारी मिल सके। अपना सुझाव हमें कमेंट करके बताएं। नए हैं तो हमारे चैनल डंके की चोट पे को सब्सक्राइब करना ना भूलें।